समुंदर इतना चमकता क्यों है माँ? क्योंकि समंदर की गहराई में बहुत सोना है, इसीलिए चमकता है। माँ, सोना तुम्हें पसंद है क्या? कौन सी औरत को सोना पसंद नहीं है रे? माँ, एक दिन दुनिया का सारा सोना तुम्हें ला कर दूंगा माँ। अच्छा ठीक है, अभी तू सो जा, कल सुबह जाकर ले आना। आंखें बंद कर।